क्या आप जानते हैं बाजार से आप जो बर्फ खरीदते हैं वो गंदे नालों के पानी से बनाई जाती है। तो आखिर ये फैक्ट्री में कैसे तैयार होती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, बर्फ जमाने के लिए सबसे पहले गंदे पानी में नमक मिलाया जाता है। इस पानी को ठंडा करने के लिए कुछ इस तरह की पाइप से ठंडी गैस छोड़ी जाती है जो आगे जाकर घुमावदार कोयल से गुजरती है। इन कोयल की मदद से इस गंदे पानी को लगातार ठंडा करते हैं। फिर इसके अंदर साफ स्टील के सांचों को रखते हैं। उसके बाद इन सांचों में पाइप से साफ आरओ का पानी भरा जाता है जो थोड़ी देर में इनके अंदर जमकर बर्फ बन जाता है। लेकिन जो गंदा पानी होता है वो सिर्फ इनको बाहर से जमाने के लिए काम में लेते हैं और बर्फ साफ पानी से ही बनती है। बर्फ जमने के बाद इन सांचों को गंदे पानी से बाहर निकाल लिया जाता है, जिनको उठाने के लिए यहाँ पर कुछ इस तरह की क्रेन लगी होती है। अब इन पर तब तक नॉर्मल पानी डालते हैं जब तक ये बर्फ निकल कर बाहर ना आ जाए।